अंकल अंकल, दुकान में चिंटू है क्या? उसके साथ खेलने जाना है। ठीक है गोलू, अभी बुलाता हूँ चिंटू। बेटा तुम्हें गोलू बुला रहा है। अभी आया गोलू दोस्त। चिंटू बेटा रुको, वहीं पर ये चिप्स लेके कहाँ जा रहे हो? ये दो, हमें दिखाई नहीं देता। ये कितना महंगा है। अरे यार ये औरत भी ना। अरे काजल, तुम चिंटू को डांट क्यों रहे हो? वो अपने दोस्त के साथ खेलने जाना है, उसे जाने दो और वो चिप्स भी दे दो उसे। रुको बेटा, अभी आया मैं। ये चिप्स उसके दोस्त के लिए देते हैं और ये भी दो लो बेटा। जाओ एक अपने दोस्त को भी दे देना, ठीक है? अच्छे से जाओ। तुम्हें समझ में नहीं आता, चिंटू का दोस्त एक गरीब बच्चा है। यार ये तो सब लूटा के ही मानेगा। आपको क्या लगता है रोज रोज ऐसा देने से दुकान कैसे चलेगा? इसको समझ में नहीं आएगा, वो चिंटू का एक अच्छा दोस्त है। प्लीज दोस्तों, अंकल के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।